हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रो लाइफ। फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे जो हमारा जो डकार आता है। क्या आपका कभी भी खाना खाने के बाद जो डकार आता है ये कभी कभार ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण हमको फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। आपका अगर कोई बच्चा खा रहा है, जनरल बात है कि खाना खाने के बाद अगर उसको डकार आ जाए तो उसकी माँ बोल रही है कि ये उसका खाना डाइजेशन हो गया। ये हमारा एक जनरल कॉन्सेप्ट है। लेकिन डकार, आपको पता होगा डकार अच्छा है या बुरा है। एक तरह से देखा जाए तो डकार अच्छा है और एक तरह से देखा जाए तो डकार बुरा है। आज चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे डकार डकार के बारे में, यानी जो ब्लर्पिंग बोलते हैं इसको। पूरा वीडियो को देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, ताकि ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक है ब्लर्पिंग, यानी जो डकार। डकार ज़्यादातर जो हमारे खाने पीने को लेकर के होता है, लेकिन उसका जो मेन कारण है, अगर आप खाना खाते हैं, जो हमारा जो डाइजेस्टिव ट्रैक होता है और जो हमारा माउथ होते हुए एक एयर, जो एक्सेसिव एयर हमारा स्टोमक में रहता है, ये एयर निकल जाता है, तो उस चीज़ को हम डकार बोलते हैं। डकार का जो मेन कारण है, अगर अगर आप कुछ खाना खा रहे हैं या कुछ पानी पी रहे हैं, उसी वजह से आपको आपको डकार आ सकता है। या ये जो डकार है आपका खाना या आपका पानी के साथ ये थोड़ा रिलेटेड है। थोड़ा क्या, ये ज़्यादा रिलेटेड है। इसमें क्या होता है, हम जब खाना खाते हैं या पानी पीते हैं, उसके साथ हमारे खाने के साथ ये एयर भी हमारे शरीर के अंदर चला जाता है, यानी आपके स्टोमक में रह जाता है। या अगर आप पानी पी रहे हैं, उसी के साथ में भी आपका जो एयर है ये अंदर चला जाता है। और ये खाना खाने के बाद या कुछ देर में, या आपके कुछ पानी पी लिए या खाना खा लिए, उसके बाद ये डकार के रूप में, एक एयर के रूप में आपके माउथ होते हुए निकल जाता है। तो उस चीज़ को हम डकार बोलते हैं। जो डकार जनरली कुछ फूड्स है जैसे उसके कारण से ज़्यादातर होता है। तो अगर ज़्यादा ज़्यादा डकार आ रहा है, ये कुछ डिजीज़ का सिम्टम्स है, और ये डिपेंड करता है उस व्यक्ति का खाने के ऊपर या उसके पीने के ऊपर। और उसका अगर खाना डकार से रिलेटेड होगा या एयर कंज्यूमिंग फूड्स होगा, तो उस हिसाब से उसका डकार उस पर्सन से रिलेटेड होता है। यानी एक आदमी अगर वो जो अगर ज़्यादा डकार मार लेता है, तो उसका कुछ डिजीज़ भी हो सकता है, या ये कुछ उसका गैस्ट्राइटिस या बहुत सारे डिजीज़ है, वो डिजीज़ के रिलेटेड डकार भी हो सकता है। कोई आदमी ज़्यादा डकार ले रहा है तो उसको ये सारे डिजीज़ होने के चांसेस रहते हैं, जैसे एरोफेजिया, GERD यानी गैस्ट्रोएसोफेगस रिफ्लक्स डिजीज़, गैस्ट्राइटिस, या आपका जो एसिड रिफ्लक्स, अल्सर, IBS यानी जो आपका इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो सकता है, गैस्ट्रोनल डिजीज़ या स्टोमक अल्सर। ये सारे कंडीशन में भी आपको डकार आने के चांसेस रहते हैं, और स्टोमक पेन भी ये सारे कंडीशन में रहते हैं। अगर कोई आदमी डकार ले रहा है तो आप समझ लीजिए कि उसका पेट में दर्द हो सकता है, या कुछ उसको वोमिटिंग वगैरह भी होने का चांसेस भी रहता है। तो ये सारे जो चीज़ है, ये हमारे गैस्ट्रोनल ट्रैक से रिलेटेड कुछ चीज़ होता है। अब हम देखेंगे जो डकार होता है, इसका कुछ फूड से या कुछ बैड हैबिट से, जिसकी वजह से आपको डकार आने का चांसेस रहता है। पहला नंबर पे आता है आपका जो ईटिंग और ड्रिंकिंग का हैबिट। अगर आप ज़्यादा स्पीडली ले रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं या खाना खा रहे हैं, तो उसी हिसाब से भी आपका डकार बढ़ सकता है। और दूसरा है, अगर आप कुछ कार्बोनेटेड बेवरेज यूज़ कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से, या कार्बोनेटेड ड्रिंक कुछ यूज़ कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से भी आपका डकार बढ़ने का चांसेस ज़्यादा रहता है। एंजाइटी या डर के वजह से भी आपको डकार आ सकता है, या स्ट्रेस की वजह से भी आपको डकार भी आ सकता है। ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट हो सकता है। सबसे जो बुरा बात है, अगर हम लोगों का आदत है बात करते करते, मोबाइल फ़ोन से बात करते हुए या किसी के साथ बात करते हुए खाना खाने के साथ, हमारे शरीर ज़्यादा एयर कंज्यूम करता है, तो इसीलिए भी आपको ज़्यादातर डकार आने का चांसेस भी रहता है। कुछ बैड हैबिट्स है, अगर आप च्युइंग गम ले रहे हैं, च्युइंग गम को चबा रहे हैं, तो उसी हिसाब से च्युइंग से भी, या पान मसाला ले रहे हैं, या कुछ टोबैको च्युइंग कर रहे हैं, तो उसी में भी आपको ज़्यादा एयर कंज्यूम होता है, और वो एयर ज़्यादा डकार के रूप से
आपका निकलता है। तो पान मसाला भी एक प्रकार का एक फैक्टर होता है जो ब्लॉपिंग या डकार का। और मार्केट में ऐसे कुछ कैंडीज आ रहे हैं जैसे हार्ड कैंडीज, अगर आप उसको हार्ड कैंडीज को अगर हार्ड कैंडीज को अगर आप च्युइंग कर रहे हैं तो उसी में भी आपका डकार आने का चांसेस रहता है। अगर आप स्मोकिंग कर रहे हैं उसी में भी आपको प्रॉब्लम हो सकता है, यानी आपका गैस्ट्राइटिस बढ़ सकता है और उसी वजह से आपका डकार भी आ सकता है। वो ज़्यादा सिप करके पी रहे हैं तो उसी में भी आपका डकार का चांसेस ज़्यादा रहता है। स्लीप में ट्रबल हो रहा है तो उसी में भी आपको आपका गैस्ट्राइटिस के कारण आपको डकार आने का चांसेस ज़्यादा रहता है। कुछ ऐसे फूड्स हैं जिसकी वजह से ज़्यादा जो आपका डकार आता है, जैसे कि आपका कुछ कार्बोनेटेड डेयरीज वगैरह हुआ, या हाई स्टार्च या हाई शुगर कंटेनिंग फूड्स आपका हुआ, या फ्रूट्स के बारे में देखते हैं। फ्रूट्स या वेजिटेबल कुछ हैं जिसके वजह से भी आपका डकार आ सकता है, जैसे कि आप बीन्स मान के चलिए, या आपका कुछ मसूर के दाल वगैरह, और कुछ ब्रोकोली, और कुछ मटर के दाने, और ओनियन, गार्लिक, और कुछ कैबेज या कॉलीफ्लावर वगैरह में या बनाना में, उसी में ज़्यादातर आपको उसी फूड्स अगर आप ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं तो उसी हिसाब से भी आपका डकार होने का चांसेस रहता है। जैसे मेडिसिन है, अगर कुछ लोग डायबिटीज़ में सफ़र कर रहे हैं और डायबिटीज़ का कुछ ऐसे मेडिसिन है जिसके वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। और कुछ लैक्सेटिव है, अगर आपको कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन के लिए आप अगर ये सारी चीज़ ले रहे हैं तो उसी हिसाब से भी आपका ज़्यादा शरीर में एयर कंटेंट होता है स्टोमक में, तो उसी हिसाब से भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। और कुछ पेनकिलर्स है जो कि गैस्ट्रोनल ट्रैक्ट को प्रभावित करने के साथ साथ आपको डकार भी लेता है, जैसे कि आपका आइबुप्रोफेन हुआ, आपको नाफ्रोक्सन हुआ, ऐसे कुछ दवाई है जिसकी वजह से भी ये हो सकता है। इसको कभी कभार अनकंफर्टेबल भी माना जाता है, और इसके साथ साथ आपका कुछ प्रिवेंशन भी आपको मानने के लिए पड़ता है। अगर आप ये सारे प्रिवेंशन मानते हैं तो आपको जो डकार की समस्या है ये धीरे धीरे कम हो सकता है, क्योंकि डकार हमेशा वो जो गैस्ट्रोनल ट्रैक्ट से या स्टोमक से रिलेटेड होता है। तो अगर इस चीज़ को आप करते हैं तो आपका गैस्ट्राइटिस के समस्या के साथ साथ ये डकार के प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि खाना खा रहे हैं तो खाने को स्लोली खाइए, या पानी पी रहे हैं तो स्लोली पीजिए, और चबा चबा के खाइए, तो उसी हिसाब से भी आपको ये प्रॉब्लम से थोड़ा प्रिवेंशन मिल सकता है। अगर आप ज़्यादा खा रहे हैं या ओवर ईटिंग कर रहे हैं तो ओवर ईटिंग मत कीजिए। जो मैंने जैसे कि आपको बहुत सारे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स बोला है, और बहुत सारे कार्बोनेटेड डेयरीज या बहुत सारे फूड्स के बारे में बोला, आप ये सारे फूड्स को भी अवॉइड कर दीजिए, जैसे कि आपका ये जो आपको जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम आपको दूर हो सकता है। आप कुछ सोडा वगैरह ले रहे हैं या कार्बोनेटेड ड्रिंक ले रहे हैं या आप अल्कोहल ले रहे हैं, उसी अल्कोहल और ये सारे चीज़ को आपको छोड़ देना चाहिए, उसी में आपका फ़ायदा ही होगा। आप कुछ पान मसाला वगैरह ले रहे हैं या कुछ टोबैको वगैरह च्युइंग कर रहे हैं या गम च्युइंग कर रहे हैं तो उसको आप छोड़ दीजिए, स्मोकिंग को भी बंद कर दीजिए, और हमेशा खाना खाने के बाद कुछ देर तक आपको चलना चाहिए। ये चीज़ आपके लिए एक बेहतर साबित होगा। आपके लिए आपको खाने को डाइजेशन करने के लिए आपको कुछ देर तक मतलब वॉकिंग करना चाहिए, तो ये भी आप कर सकते हैं। आपका बार बार डकार आ रहा है तो डकार को आपका मुंह को बंद करके डकार ले सकते हैं। तो उसको करने से जो अगर आप आसपास में किसी को आपको अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा, आप ये भी कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स जो प्रिवेंशन के बारे में। अगर अब हम देखेंगे उसका कुछ होम रेमेडीज़ है जो आप घर में, अगर ये डकार की समस्या ज़्यादा देर तक रहा, आप उसको मतलब प्राइमरी ट्रीटमेंट के हिसाब से भी आप ले सकते हैं। आप इसको आपका घर में भी कर सकते हैं, जैसे कि कुछ जिंजर ले करके उसके अगर रस निकाल के आप जिंजर टी भी आप पी सकते हैं खाने के तुरंत बाद, और कुछ टर्मरिक की टी भी आप पी सकते हैं, और कुछ वार्म वाटर आप हनी में मिला के आप भी पी सकते हैं, उसी में भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो आप भी घर में जो फीनेल सीड होता है, यानी जो पान मधुरी आता है, उस पान मधुरी को आप खाने के बाद आप चबा सकते हैं उसको, इसमें भी आपका फ़ायदा होता है। ब्लॉपिंग या जो डकार है, डकार से दूर होता है। और ये आप आदत कीजिए कि अगर आप सुबह उठ रहे हैं तो उठ के बाद थोड़ा लिक्वार्म वाटर या सोने से पहले
थोड़ा लिक्विड वार्म वाटर पीजिए, तो उसमें भी आपके ये समस्या बहुत ज़्यादा हद तक कम हो सकता है। अगर उसका कुछ ट्रीटमेंट के बारे में देखें तो ये इसका जो ज़्यादा कारण है आपका स्टोमक इंटेस्टाइनल से रिलेटेड होता है, या आपका गैस्ट्रोनल ट्रैक्ट से रिलेटेड होता है। अगर उसका कुछ एलोपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में हम देखते हैं, आप एंटासिड ले सकते हैं, और कुछ गैस्ट्राइटिस टैबलेट्स भी आते हैं, आप उसको भी ले सकते हैं। एंटासिड आप ले रहे हैं, आप एंटासिड दिन में 3 बार खाने के आधा घंटे से पहले ले सकते हैं। और मेटोक्लोप्रोमाइड टैबलेट आता है, आप इसको भी खाने के पहले ले सकते हैं। कुछ स्लीपिंग डिस्टर्बेंस के बाद भी आपको ये सारे प्रॉब्लम्स आ सकता है, तो इसके लिए आपको जो ट्रैंक्विलाइजर वाला या आप कुछ स्लीपिंग मतलब पिल्स भी ले सकते हैं उसमें। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको कॉन्टिन्यूसली रहता है तो आप आपका डॉक्टर के एडवाइस के अनुसार भी आप इसको ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो था थोड़ा ब्लॉपिंग या डकार के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन। अगर आप गैस के बारे में या फ्लैटुरेंस के बारे में, आपको आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप उससे भी जाकर आप फ्लैटुरेंस के बारे में देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो था डकार के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन। अगर आपको लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए ला सकूं। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।